This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. السلام علیکم ناظرین, صبح خیر. ڈاکٹر شجاعت مبارک پروگرام لائیو وائر کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے. پروگرام میں کوشش کرتے ہیں کہ سوشو اکنامک ایشوز کے ساتھ ساتھ جو بزنس کے ایمرجنگ ایشوز ہیں ان کو بھی ڈسکس کیا جائے. اور ناظرین میں بتاتا چلوں کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ٹریڈنگ کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے, جس کا آغاز ہم اپنے پروگرام میں ایک بیل بجا کے کرتے ہیں. ہمارے پروڈیوسر ریڈی ہوتے ہیں بیل لے کے. ابھی میں ان سے گزارش کروں گا کہ بیل بجا دیں. مارکیٹ غالباً 39 پازیٹیو پوائنٹ کے پہ ٹریڈ کر رہی ہے. کل حالانکہ مارکیٹ نے نیگیٹو کلوز کیا تھا 57 پوائنٹ پہ, لیکن ابھی مارکیٹ کا آغاز پازیٹیو ہوا ہے اور امید یہ کی جا رہی ہے کہ مارکیٹ سیکنڈ ہاف میں بھی جو سرگرمیاں اس میں کافی تیزی آئے گی اور مارکیٹ پازیٹیو ہی رہے گی. ابھی تک مارکیٹ کے اندر پچھلے ہفتے تک تو بڑا زور و شور تھا اور ایمنسٹی اسکیم کے علاوہ کچھ جو چیزیں تھیں ان کی بازگشت سنائی دے رہی تھی, لیکن ایسے پتہ چل رہا ہے کہ جیسے کل سے مارکیٹ تھوڑی سی نیوٹرلائز ہونا شروع ہوئی ہے. جو ایمنسٹی اسکیم کے حوالے سے جو خبریں تھیں یا جو دوسری خبریں تھیں ان کا اثر تھوڑا سا کم ہوا ہے. تو آج کے پروگرام میں ایک تو ہم نے ڈسکس کرنا ہے, لیکن میجر جو ہمارا ایشو تھا جو کہ شاید ہم پروگرام میں ڈسکس نہیں کر پا رہے تھے, وہ تھا کہ ایمنسٹی اسکیم اور ریئل اسٹیٹ سیکٹر. کیونکہ یہ کہا جاتا ہے کہ ایمنسٹی اسکیم کا ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے ساتھ چولی دامن کا ساتھ ہوتا ہے, اور جب بھی اس طرح کی اسکیمز اناؤنس ہوتی ہیں تو جتنی بھی انڈکلیئرڈ ویلتھ ہوتی ہے, اسپیشلی جو فارن کنٹریز میں پڑی ہوتی ہے, لوگ جو جن جو ویلتھ ہولڈرز ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ اس کو یا تو اسٹاک ایکسچینج میں انویسٹ کریں یا پھر اسٹاک ایکسچینج سے بھی بڑا وینیو ایک ریئل اسٹیٹ ہوتا ہے. اس پہ ریئل اسٹیٹ کے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس کو پازیٹیو پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھتے ہیں, نگیٹیو پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھتے ہیں, لیکن ہمیں آج کے پروگرام میں اس کا یہ تجزیہ کرنا ہے کہ کیا امپیکٹ پڑے گا ایمنسٹی اسکیم کا پاکستان کے ریئل اسٹیٹ سیکٹر پہ, بالخصوص اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ پاکستان کا ریئل اسٹیٹ سیکٹر ابھی تک اس طرح سے ریگولیٹڈ نہیں ہے جس طرح سے ہماری دوسری انڈسٹریز ریگولیٹڈ ہیں. تو اس صورتحال میں اس کا کیا امپیکٹ پڑے گا, ایک تو ہم نے یہ ڈسکس کرنا ہے. اس کے علاوہ جو ہمارے اکنامک انڈیکیٹرز ہیں وہ پچھلے کافی, بلکہ آپ ویسے تو کبھی بھی ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہمارے اکنامک انڈیکیٹرز بہت سٹیبل تھے, لیکن پچھلے چند ہفتوں سے اکنامک انڈیکیٹرز میں کافی انسٹیبلٹی نظر آ رہی ہے اور عجیب و غریب سے سٹیٹمنٹ شروع سامنے آ رہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پولیٹیکل ڈائنامکس پہ بہت بڑی بڑی تبدیلیاں جو ہیں نا وہ سمجھ لیں کہ نظر آ رہی ہیں, اور ادھر کے پرندے ادھر موو کر رہے ہیں, ادھر کے پرندے ادھر سے اڑ رہے ہیں. تو اس پورے کے پورے کانٹیکسٹ میں ہمارے ملک کی معاشی صورتحال کیا ہوگی, اس کو بھی ہم نے آج کے پروگرام میں زیر بحث لانا ہے. لیکن جو بیسک ہمارا پروگرام کا آج کا موضوع ہے وہ یہ کہ ایمنسٹی اسکیم کا ریئل اسٹیٹ سیکٹر پہ کیا اثر پڑے گا. تو اسی مناسبت سے ہم نے آج بڑے امپورٹنٹ گیسٹ کو دعوت دی ہے. ابھی تھوڑی دیر میں ان کا تعارف کرواؤں گا, لیکن میں تھوڑا سا یہ چاہوں گا کہ کل پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی جو سرگرمیاں ہوئیں اس کے حوالے سے میں اگر آپ کو بتاتا چلوں, کیونکہ ناظرین میں سے کچھ لوگ بڑے شوق سے ہمارا پروگرام اس لیے دیکھیں گے وہ ان کو کل کی پروگرام کی اپڈیٹ چاہیے ہوتی ہیں. تو بس ایک جلدی سے کوئک سمری میں آپ کو دے دیتا ہوں کہ پریویس ڈے کی اگر آپ یہ سلائڈس میں پروڈیوسر صاحب سے گزارش کروں گا اگر وہ لگا دیں تو میں ایک کوئک سمری جو ہے نا وہ آپ کو دے دوں کل کی مارکیٹ کے حوالے سے. کیسی ہنڈریڈ, یہ دیکھیے ناظرین سلائڈ آپ کے سامنے موجود ہے, کیسی ہنڈریڈ انڈیکس نے کلوز کیا 46,580 پہ. کل مارکیٹ جو ہے وہ -57 پوائنٹ رہی, لیکن خوشائن بات یہ کہ مارکیٹ میں والیوم ان ملین شیئرز کافی بہتر تھا, 100 ملین شیئر سے زیادہ مارکیٹ نے ٹریڈ کیا. کیسے 30 انڈیکس کلوز ہوا 23,398 پہ, 61.63 پوائنٹ کی کمی آئی, اور آل شیئر انڈیکس کلوز ہوا 33,266.71 پہ, 46.52 کمی کے ساتھ. اگر آپ یہ میں نے جیسے والیومز کی بات کی تو کیسے 100 انڈیکس آپ دیکھیں گے 100.60 ملین شیئرز اس میں ٹریڈ ہوئے, 30 انڈیکس کے 76.65 ملین شیئر ٹریڈ ہوئے, اور سارے آل شیئرز جو ہیں وہ 202.80 ملین ٹریڈ شیئرز جو ہیں وہ ٹریڈ ہوئے. تو کافی والیوم جو ہے وہ بہتر نظر آ رہا ہے, جیسا کہ ہم نے کل بھی پروگرام میں ڈسکس کیا تھا. والیوم لیڈرز میں فوجی سیمنٹ ٹاپ پہ تھا 18.50 ملین شیئرز کے ساتھ, اس کے بعد اینگرو پولیمر اینڈ کیمیکل لمیٹڈ نے 15.54 ملین شیئرز ٹریڈ کیے, ٹی آر جی پاکستان
पावर सीमेंट एंड 4G फूड्स. वैसे कल सीमेंट सेक्टर के बारे में हमारी डिस्कशन हो रही थी कि ये टॉप सेक्टर रहेगा, और आप देख सकते हैं कि दो सीमेंट सेक्टर की कंपनियां जो है टॉप टेबल पे नज़र आ रही हैं. टॉप गेनर्स में रफान मेस प्रोडक्ट्स 50 रुपीज़ शेयर की प्राइस में इजाफा हुआ पर शेयर प्राइस. आइलैंड टेक्सटाइल की शेयर की प्राइस में 39 रुपये इजाफा हुआ. पाकिस्तान टोबैको 25, शेजान इंटरनेशनल 23, और सनोफी एवेंटर्स की पाकिस्तान की शेयर की प्राइस में 19.5 रुपीज़ इजाफा हुआ. टॉप लूजर्स में पाटा पाकिस्तान की शेयर की प्राइसेस में 156 रुपीज़ कमी हुई. कोलगेट पामोलिव पाकिस्तान की प्राइसेस में 155, यूनिलीवर 150, मरी ब्रेवरी 38.48, और सर्विस इंडस्ट्रीज की 19 रुपये शेयर की प्राइसेस में कमी हुई. और टोटल कंपनी जिन्हें मार्केट में ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट किया या जिनके शेयर्स ट्रेड हुए वो थी 373, और एडवांसेस किए 184 कंपनी ने डिक्लाइन किया, 166 कंपनी ने, और 23 कंपनीज अनचेंज रहीं. अगर आप टॉप सेक्टर्स की बात करें तो जैसे मैंने आपसे कल भी हमने डिस्कस किया था कि सीमेंट सेक्टर टॉप पे रहेगा, और एज यूजुअल सीमेंट सेक्टर टॉप पे है. केमिकल सीमेंट, फिर केमिकल, फिर फूड एंड पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स, टेक्नोलॉजी एंड कम्युनिकेशन एंड फर्टिलाइजर. तो बाय एंड लार्ज अगर आप देखें नाज़रीन तो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पाकिस्तान में इस वक्त पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में काफ़ी हद तक डोमिनेट कर रहे हैं शेयर की ट्रेडिंग के हवाले से भी. और वैसे भी अगर आप इकोनॉमिक ब्रेकअप्स देखें तो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर काफ़ी हद तक हमारी जो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं उसमें कंट्रीब्यूट कर रहे हैं. इन टर्म ऑफ GDP भी देख लें, अगर आप एक्सपोर्ट के हवाले से भी देखें या स्पेशली डोमेस्टिक डिमांड की फुलफिलमेंट जो है वो ज़्यादातर लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ही कर रहा है. तो मैं वापस आता हूँ आज के मौजू की तरफ. जैसे मैंने अपने इंट्रो में कहा था कि आज का जो हमारा मौजू है वो टैक्स एमेंसी स्कीम और उसके रियल इस्टेट यानी कि हमारी प्रॉपर्टी की ज़मीन की प्राइसेस पे और उस सेक्टर पे उसके असर या वो किस तरह से असरअंदाज होगा, ये सारी की सारी गुफ्तगू हमने करनी. शबान इलाही साहब हमारे साथ मौजूद हैं. जनाब वेलकम टू द शो. और आपने जो है वो ये एमेंसी स्कीम आपने तो कहीं प्रोग्राम में जिक्र भी हुआ था पहले, और ये स्कीम आ भी गई है, तो क्या आप कहते हैं किस तरह से रियल इस्टेट वाले इस एमेंसी स्कीम को देख रहे हैं? देखें ये जो एमनेस्टी स्कीम आई है ये बेसिकली मैं इसको इस तरह से लेता हूँ कि ये पूरे पाकिस्तान की बिज़नेस कम्युनिटी की डिमांड भी थी और ज़रूरत भी थी पाकिस्तान की. और रियल इस्टेट पे जहाँ तक ताल्लुक़ है ना, तो रियल इस्टेट का इसके साथ डायरेक्टली इनडायरेक्टली इस तरह से ताल्लुक़ है कि रियल इस्टेट में पहले भी हम प्रोग्रामों में और भी लोग डिस्कस करते रहे हैं कि 20-25 साल से कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी नहीं थी, तो वो जो डॉक्यूमेंटेड पैसा भी था वो अनडॉक्यूमेंटेड हो गया लोगों का. तो ये एमनेस्टी स्कीम की एक ज़रूरत थी ताकि वो जो पोजीशन जो रियल इस्टेट में अनडॉक्यूमेंटेड पैसे की है वो लोगों को अपना एमनेस्टी स्कीम में आके उसको डॉक्यूमेंटेड करें, ताकि आगे चल के ये जो हमारा जिस तरह दुनिया में रियल इस्टेट का कारोबार होता है कि जी ऑलमोस्ट हर चीज़ डॉक्यूमेंटेड होती है, कोई चीज़ अनडॉक्यूमेंटेड नहीं होती, तो ये रियल इस्टेट के लिए एक बहुत पॉजिटिव साइन है. जो लोग रियल इस्टेट में या कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में हैं, बस इसमें एक चीज़ की जो थोड़ा सा हमें देखना है वो ये है कि हमारी जो बिज़नेस कम्युनिटी है उसको, ख़ास तौर पे चैम्बर्स को, फेडरेशन FPCCI को, हमें इस तरह से प्रोग्राम्स करने चाहिए कि ताकि इस एमनेस्टी स्कीम को लोग अवेल करें और अपने अनडॉक्यूमेंटेड पैसे को डॉक्यूमेंटेड करें, क्योंकि फिर बाद में हम 2-4 साल बाद 5 साल बाद इस स्टेज पे दोबारा ना खड़े हों कि जी वो नहीं है. तो इसमें बिज़नेस कम्युनिटी की डिमांड भी थी, हम लोगों की डिमांड थी, गवर्नमेंट ने दिया है. इसमें कुछ चीज़ें नेगेटिव भी हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिस पे हम डिबेट कर सकते हैं, लेकिन ओवरऑल कुछ काफ़ी चीज़ें पॉजिटिव हैं, तो इसको ले के आगे चलना मतलब चाहिए. ये आप कह रहे हैं कि बिज़नेस कम्युनिटी की तरफ से उसने इसको पॉजिटिवली इस पूरे के जो इस स्कीम को पॉजिटिवली परसीव किया. मैं आपसे ये पूछूँ कि ये तो रियल इस्टेट की जो प्राइसेस हैं पाकिस्तान में ये वैसे ही काफ़ी ज़्यादा हैं, तो ये इस तरह की स्कीम आने से तो प्राइसेस और बढ़ नहीं जाएंगी? नहीं देखें, ये भी एक पता नहीं थोड़ी सी मिसपरसेप्शन है कि रियल इस्टेट की हमारी पाकिस्तान की प्राइसेस बहुत ज़्यादा हैं. बेसिकली पाकिस्तान के साथ अलमिया ये रहा कि 1992 के बाद चीज़ें हम ऑलमोस्ट 70-80
100 पे थे दुनिया के साथ अपने पड़ोसी ममालिक के साथ, लेकिन 92 के साथ हम लोग रुक गए वहाँ पे और दुनिया तरक्की कर गई. अब आप अपने ही रीजन्स में अगर देख लें, आपके पड़ोसी मुल्क में अगर आप रियल इस्टेट की प्राइजेस देखें तो आपको तो लगेगा कि हम तो यहाँ पे फ्री हैं रियल इस्टेट. इनफैक्ट आप नेपाल में भी चले जाएं तो पाकिस्तान की जो रियल इस्टेट की प्राइस है वो नेपाल में ज़्यादा है. आप ये कह रहे हैं कि रीजन में पाकिस्तान की रियल इस्टेट की प्राइसेस लोएस्ट हैं? लोएस्ट हैं, और ये ही वजह है क्योंकि अब हालात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं. पाकिस्तान, दुनिया भर के लोग अब पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं, तो जब वो आ रहे हैं तो डिमांड बढ़ रही है. और वो जो गैप था जो पिछले 15 साल में नहीं हम उसको अचीव कर पाए, वो अब गैप कवर हो रहा है. हाँ, इसमें गवर्नमेंट को चाहिए कि जिस तरह दुनिया में, पहले भी आपके प्रोग्राम में हम कह रहे थे कि इंस्टीट्यूशंस को चाहिए, बैंक्स को चाहिए ताकि वो अफोर्डेबल बनाए इसको. गवर्नमेंट को चाहिए कि वो सिक्योर करे अपने इन्वेस्टर्स को, अपने लोगों को कि इन्वेस्टमेंट्स को. तो जब वो इस तरह से सब मिल के काम करेंगे तो वो रियल इस्टेट अफोर्डेबल भी हो जाएगी और लोगों के पास अपॉर्चुनिटीज भी बहुत आएंगी, बिजनेस आएगा, पैसा आएगा यहाँ पे. अच्छा, इसमें एक आम आदमी जो है ये उसकी शिकायत है, ये तो आपने इसका टेक्निकल एनालिसिस किया, जाहिर है कि ये फिगर्स मौजूद हैं और कोई भी वो देख सकता है, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि इसको मैनिपुलेट किया जा रहा हूँ. लेकिन जो ये तो ठीक है हमारी रीजन्स में प्राइसेस लो हैं, लेकिन अगर हम आम आदमी के पर्सपेक्टिव से बात करें तो आम आदमी ये कहता है जी कि आजकल जो रियल इस्टेट है वो तो हमारी पहुंच से ही बाहर हो गई है, घर बनाना मुश्किल हो गया, इसलिए लोगों ने घर बनाने का जहन ही छोड़ दिया, उसको सोच ही छोड़ दी है कि ये ठीक है सारी ज़िंदगी किराए के घर पर रह लेंगे. तो क्या ये क्या मामला है कि ये कंट्रास्टिंग क्यों है? नहीं, उसकी वजह यही है कि जो मैंने अभी बात की कि गवर्नमेंट के जो हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं उनका इंटरेस्ट डेवलप करना पड़ेगा. जैसे दुनिया में यही है, आप ही के प्रोग्राम पे लास्ट टाइम बात हुई थी, आप अमेरिका में चले जाएं, आप यूके चले जाएं, आप दुबई चले जाएं, मतलब जो वहाँ पे वहाँ की जो आवाम है वो कोई भी अफोर्ड नहीं कर सकता एक घर अपने, अगर आप सैलरी पर्सन कोई भी हो तो उसके साथ वो होता यही कि वहाँ पे मॉर्गेजेस हैं, वहाँ पे उसको इतना आसान बना दिया गया है कि लोग जो हैं वो उसको अफोर्ड कर लेते हैं. यहाँ पे हमारे यहाँ इशू ये है कि हमारे यहाँ थोड़ा सा एक और भी इशू है जो कि एड्रेस करने की मेरे ख्याल से ज़्यादा ज़रूरत है कि हमारे यहाँ जो रियल इस्टेट में डेवलपर्स है या उनका चेक एंड बैलेंसेस शायद उस तरह से नहीं है जिस तरह इंटरनेशनली है. उसकी वजह से फ्रॉड के मामले बहुत बढ़ जाते हैं. जब फ्रॉड के मामले बढ़ते हैं तो बैंक्स भी पीछे बैकफुट पर आ जाते हैं. वो कहते हैं यार कि हम आज अगर किसी को करें बाद में कोई फ्रॉड हो जाए. तो ये इस चीज़ को मेन, अगर आपने हाउसिंग सेक्टर को, लोगों को, अपने लोगों के लिए कुछ करना है तो उसके लिए आपके पास ये चीज़ को पहले आपने कंट्रोल लाना होगा कि फ्रॉड का एलिमेंट कम हो. कोई अगर डेवलपर डेवलपमेंट करता है तो उसके पास डॉक्यूमेंटेशन 100% जेन्युइन हो, उसकी पूरी फाइल क्लियर हो, कोई मसला ना हो. यहाँ पे हमारे यहाँ तो एक और इशू है जो इसी के साथ कनेक्टेड है. मैं अब आपको बताऊँ हमारे यहाँ कि आज अगर मैंने एक प्रॉपर्टी ली, मेरे नाम पे ट्रांसफ़र हो गई, मुझे एनओसी फॉर सेल भी मिल गया. एक प्रोसेस है कि जी आपको प्लॉट लैंड कोई भी लेते हैं या जब प्लॉट घर लेते हैं तो आपको एक केडीएस है या बोर्ड ऑफ रेवेन्यू से एनओसी फॉर सेल लेना है या डीएचएस है या किसी भी इदारे से. होता ये है कि वो एनओसी फॉर सेल भी मिल गया, वो मेरे नाम पे ट्रांसफ़र हो गया, मैं अब उसका मालिक हो गया लीगली. अब पता चला जी कि मैंने सपोज़ वो आपसे प्लॉट या लैंड खरीदी थी, आपकी कोई 4 साल पहले किसी के साथ झगड़ा था. एक मैं आपको बात ऐसे बता रहा हूँ, तो उस 4 साल पहले वाले झगड़े जो बंदा है उसने आप पे केस किया कि जी ये तो प्लॉट के इसने मेरे से पैसे लिए थे. तो हुआ ये कि आप तो, क्योंकि मेरे से तो पैसे लेके आप चले गए, अब ऑनर तो मैं हूँ, लेकिन हमारे यहाँ लॉ का ये हाल है कि वो मुझे मेरे प्लॉट को प्लच कर लेंगे, मतलब रोक लेंगे कि जी इस प्लॉट पे तो प्रॉब्लम है, और वो प्रॉब्लम 10 साल तक चलेगा जो कोर्ट में जब तक केस चलता रहे. भाई बात ये है कि एनओसी फॉर सेल हमें मिली, हमने पूरी इसकी अखबारों में दिया, तो इसको हमें इस लॉ को इस तरह से बनाने की ज़रूरत है कि भाई अगर कोई इन्वेस्टर इन्वेस्टमेंट कर रहा है या कोई भी चीज़ बाहर से इन्वेस्टमेंट आ रही है तो उसको सिक्योर करें. ये ना हो कि जी आप, मैंने आज ख़रीदा और मेरे से जिसने तीन दफ़ा पहले जिसने लिया था उसके अगर कोई प्रॉब्लम्स हैं तो वो भी मैं फेस करूं. तो ये छोटी छोटी चीज़ें लॉ जो है उसमें अमेंडमेंट करने की बहुत ज़रूरत है. आप ही ने बल्कि वो बात लास्ट टाइम भी की थी कि हमें जिस तरह से बैंकिंग कोर्ट्स हैं इस तरह रियल इस्टेट की कोर्ट्स होनी चाहिए. मतलब ये चीज़ों को, मतलब आप क्लियर करते जाएंगे तो आपके सारे मसले. अब मैं मलेशिया की आपको मिसाल दूं कि मलेशिया में अगर कोई, मैं डेवलपर हूं तो मेरे पे पाबंदी है कि मैंने एक कोटा वहां पे, एक भूमि पुत्रा उनका एक वर्ड है जो कि उनके जो खुद वो जो उनके जो रेजिडेंस है उनके लिए, तो उनके लिए वो कोटा है जो कि स्पेशल आपने अगर नहीं दिया
तो वो आपका प्रोजेक्ट ही वो आपको डेवलपमेंट वो अप्रूवल ही नहीं देंगे. तो अपने कॉम के लिए अगर आप गवर्नमेंट नहीं करना है ना, हम तो सिर्फ आपको एक एडवाइस दे सकते हैं, हम आपको बता सकते हैं, लेकिन करने का तो है राइट है. तो ये सब चीज़ें मोस्ट प्रॉब्ली इस वजह इस तरह से करने से ये सब चीज़ें काबू में आ सकती हैं. अच्छा, तो इसमें एक जो लोग ये कह रहे हैं जी कि ये तो जो एमेंसिटी स्कीम्स हैं इस तरह की, ये एक रास्ता खुल जाता है. मतलब एक तरीके से तो एक ये एंगल ठीक है जी कि करप्शन का, और लोग यहाँ से करप्शन करके पैसा पहले बाहर भेजते हैं, 100 रुपये बाहर भेजे, फिर 10 रुपये जो है ना वो टैक्स दे के या 5 रुपये टैक्स दे के तो वो अपना सारा उसको डिक्लेयर कर लिया. तो ये तासुर क्या, मतलब क्या मामला है? देखें, अब इसमें कुछ हद तक ये बात बिल्कुल सही है, इसमें मैं डिनाई नहीं करता. बिल्कुल इसमें कुछ करप्शन का भी पैसा इन्वॉल्व होगा इसमें, मतलब डेफिनेटली ब्यूरोक्रेट्स का, पॉलिटिशियंस के, सबके पैसे भी होंगे जो कि करप्शन के लिए गए हैं. लेकिन इसमें 70-80% जो पैसा है वो बिजनेसमैन का है, जो कि हालात, मुल्क के हालात को देखते हुए उन्होंने समझा कि भाई पाकिस्तान के हालात इतने ख़राब हैं तो उन्होंने उसको बाहर रखा. ये फिर मैं बात करूंगा कि करप्शन का पैसा, और ये वो पैसा है जो अनडॉक्यूमेंटेड कहेंगे, इसको आप करप्शन में उसमें नहीं आएंगे. अब मसला बात ये है कि पाकिस्तान को क्या चाहिए इस वक्त. मैं आपको एक बात बताऊं कि जैसे एक डॉक्टर होता है ना, एक डॉक्टर एक मरीज़ जब जाता है तो मरीज़ को हार्ट अटैक हो रहा है. अब वो हार्ट अटैक, उसको पता है कि जी ये मेरा हार्ट अटैक हो रहा है और इसको आधे घंटे में हार्ट अटैक हो जाएगा. अगर मैंने ये दवाई दी तो हार्ट अटैक सही हो जाएगा, लेकिन शायद किडनी अफेक्ट हो जाए. लेकिन किडनी को हम वो कहता है कि जी मैं बाद में सेल कर लूँ, टाइटल कर लेंगे. तो असल इशू ये है कि अगर वो दवाई उसको नहीं देगा तो वो मर जाएगा, तो उसको हार्ट अटैक हो जाएगा. तो मकसद ये है कि इस वक्त हमें ये देखना है कि पाकिस्तान के लिए क्या ज़रूरत है. अगर हम ये सोचेंगे कि जी ये करप्शन का पैसा वाइट हो जाएगा, ये हो जाएगा, भाई वो तो 15-20% है. लॉन्ग टर्म आपको पाकिस्तान में, आज वो जो बंदा 2% या 5% दे के पाकिस्तान में पैसा ले आएगा या डिक्लेयर कर देगा, वो अगले साल उसकी वेल्थ का हिस्सा बन जाएगा, और वो अगले साल फिर उसी तरह टैक्स देगा जैसे नॉर्मल आदमी देगा. तो उससे पाकिस्तान को कितना फ़ायदा होगा सब चीज़. इसके साथ कनेक्शन में मैं एक और बात भी करना चाहूँगा कि अब ये आप देखें कि ये बोल कौन रहे हैं, मुझे तो हैरत होती है. हाँ, ये वैसे सवाल ये बोल कौन रहे हैं कि जी ये है, वो बोल वही रहे हैं जो जिन्होंने खुद एमनेस्टी स्कीमें ली हैं, जिन्होंने एनआरओज लिए हुए हैं, और वो खुद एनआरओ पॉलिटिशियन अगर ले तो वो तो उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है. अगर बिजनेसमैन के लिए कोई फेवर की चीज़ आए तो उसके लिए लोग बोलते हैं भाई ये तो पाकिस्तान की ज़रूरत है. मैं तो समझता हूँ इस वक्त वो आदमी जो इस एमनेस्टी स्कीम को के आगे हर्डल है तो वो पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए नुकसानदेह है. आप ये कह, अच्छा अब सवाल ये है कि क्योंकि जो इसके ओपोनेंट्स हैं वो ये कह रहे हैं जी कि ये एमनेस्टी स्कीम जो है इसमें किसी बंदे ने कोई पैसा डिक्लेयर नहीं करना, ये बस चंद एक लोग होंगे जिनको फ़ायदा पहुंचाने के लिए ये स्कीम लॉन्च की गई है, और इससे कोई ब्रॉड बेस्ड फ़ायदा इकोनॉमी को नहीं होने वाला, क्या कहते हैं जी? बिल्कुल, इसमें देखें ये इस वजह से ये चीज़ें वो हो रही हैं कि अगर आप एक दफ़ा मिनिस्ट्री स्कीम दे देंगे उसके बाद आप डराएंगे लोगों को कि भाई आप अगर करोगे तो हमने तो इसको अपोज करना है, हम आएंगे तो हम ये कर देंगे. तो एक बिजनेसमैन जो होता है ना वो डरपोक होता है, वो कहता है यार अगर मैंने डिक्लेयर कर दिया तो मैं कल को ये कोई प्रॉब्लम होगी तो मैं तो फंस जाऊंगा. इसके लिए मैं इसी वजह से मैंने शुरू में ये कहा कि हमारी गवर्नमेंट को चैम्बर्स को ऑन बोर्ड लेना चाहिए. चैम्बर्स लें, फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान जो FACCI है इसको आप ऑन बोर्ड लें, इनके थ्रू बिजनेसमैन को मैसेज पहुंचाएं कि भाई ये एमनेस्टी स्कीम आपके लिए एक ब्लेसिंग है, इसको आप अपने पैसे को वाइट करें और अपना पैसे को डॉक्यूमेंटेड करके इसमें लाएं तो आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. आई थिंक कि ये काउंसलिंग की ज़रूरत है, लोगों को थोड़ा सा कॉन्फिडेंस देने की ज़रूरत. अच्छा, इसमें एक और चीज़ जो कि क्लियर नहीं है, बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि अगर मैंने या किसी भी शख्स ने एमएनसी स्कीम के तहत अपनी वेल्थ को डिक्लेयर कर दिया, अब आज से 4 साल बाद अगर कोई इन्वेस्टिगेशन होती है, टैक्स इन्वेस्टिगेशन, तो क्या वो जो शख्स जिसने एमएनसी स्कीम के तहत वो वेल्थ डिक्लेयर की थी वो उस इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा बन जाएगा? देखिए, मेरा अपना तो ज़ाती ख्याल है कि ऐसा होना नहीं चाहिए, क्योंकि एक दफ़ा जब चीज़ आपने अपने स्कीम अवेल कर लिया तो फिर उसमें आपको इसमें होना नहीं चाहिए. और यही कॉन्फिडेंस अगर आपने लोगों को दे दिया तो लोग जो हैं, अब दो इस वक्त चीज़ें हैं, दो लोगों की सोच है, या तो जिनका पैसा मुल्क से बाहर है वो या तो यहाँ से पाकिस्तान की नेशनलिटी छोड़ के वो बाहर की नेशनलिटी ले लेंगे और वो पाकिस्तान को खैरबाद कह देंगे और वहाँ पे रहेंगे. अगर आपने उनको कॉन्फिडेंस दिया, अगर आपने उनको सिक्योर किया तो वो डेफिनेटली वो पैसा यहाँ पे लेके आएंगे और वो यहाँ की इकोनॉमी में हिस्सा कुछ भी करेंगे, कोई कंस्ट्रक्शन की काम करें, इंडस्ट्री लगाएंगे. तो आपके पास इनफ्लो जो है वो आ रहा है, कम से कम आ सकता है बहुत ज़्यादा अगर गवर्नमेंट, तो गवर्नमेंट को कॉन्फिडेंस देने की ज़रूरत है. हमें एक ब्रेक लेनी है नाज़रीन, यहाँ पे हम लेंगे एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद हमें ये डिस्कस
डिस्कस करना है कि पाकिस्तान में एमएनसी स्कीम ये पहली स्कीम नहीं है, इससे पहले भी दी गई थी, जनरल मुशर्रफ ने भी एक एमएनसी स्कीम दी थी, उसके बाद भी कुछ स्कीम्स आई हैं, तो उन स्कीम्स के क्या आउटपुट रही और ये स्कीम उन स्कीम से किस तरह से डिफरेंट है। लेकिन लेते हैं एक ब्रेक।